फेफड़ों का कैंसर एक ऐसी बीमारी जो अक्सर शरीर में चुपचाप फैलती है और जब तक इसका पता चलता है तब तक वक्त हाथ से फिसल चुका होता है। लेकिन इसकी पहचान, इसके कारण और इसका इलाज सब कुछ संभव है अगर हम समय रहते जागरूक हो जाएं। फेफड़ों के कैंसर के लक्षण शुरुआत में मामूली लग सकते हैं, लेकिन उनका लगातार बने रहना गंभीर संकेत होता है। लगातार खांसी जो समय के साथ बढ़ती जाए, सांस लेने में तकलीफ या सीने में जकड़न, खांसी में खून आना, आवाज में भारीपन या बदल जाना, बिना कारण वजन घटना, बार बार फेफड़ों का संक्रमण, लगातार थकावट और ऊर्जा की कमी। फेफड़ों का कैंसर एक कड़वा सच है, लेकिन अगर हम लक्षणों को समझें, समय पर जांच कराएं और सही संस्थान चुनें, तो जिंदगी बचाई जा सकती है।